की वीडियो हम बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस से जूनियर असिस्टेंट के एक्सपेक्टेड कट ऑफ को लेकर। आखिर जूनियर असिस्टेंट के एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जा सकती है और लगभग जो आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे जो मेन फोकस रहने वाला है वो है अटेंडेंस। और अटेंडेंस मात्र यहाँ पर 53% देखने को मिली है। दोस्तों तीसरे नंबर पर हम बात कर रहे होंगे टाइपिंग के लिए कितने गुना छात्रों को बुलाया जाएगा और एग्ज़ाम का लेवल कैसा रहा। इन सभी मुख्य बिंदुओं पर आज दोस्तों हम चर्चा कर रहे होंगे। और दोस्तों न्यूज़पेपर की आप साइड में कटिंग लगी हुई देख सकते हैं कि जो भी एग्ज़ाम यूपी के अंदर कंडक्ट कराया गया है उसमें छापेमारी के द्वारा सोल्वरों को जरूर पकड़ा गया, तो इनकी भी थोड़ी सी आज हम चर्चा कर रहे होंगे। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पॉइंट 1 पर इन सोल्वरों की बात कर लेते हैं और पॉइंट 2 पर हम देख रहे होंगे कि आखिर कितने स्टूडेंटों ने रजिस्ट्रेशन किया था और कितने स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश सेवा चयन आयोग की तरफ से रविवार को आयोजित कनिष्ठ सहायक की मुख्य परीक्षा में लखनऊ से 6 सोल्वरों को गिरफ्तार किया गया और इनको आयोग ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई के जरिए चिन्हित करने के बाद एसटीएफ और पुलिस को सौंप दिया। और वहीं आयोग के मुताबिक लखनऊ के 51 सेंटर पर और आगरा के 22 सेंटर पर परीक्षा में कुल 41,037 स्टूडेंटों का बंदोबस्त किया गया था। लेकिन एग्ज़ाम जो देने पहुंचे भाइयों वो एग्ज़ाम मात्र 21,977 स्टूडेंट ही एग्ज़ाम देने पहुंचे। और अगर परसेंटेज में बात की जाए तो यह परसेंटेज बैठती है 53.5%। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों मात्र 53% स्टूडेंटों ने एग्ज़ाम दिया और 47% स्टूडेंटों ने अपना एग्ज़ाम छोड़ दिया। तो दोस्तों इस न्यूज़ से हमें क्या पता चलता है कि जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है उस पर काफ़ी यहाँ पर असर देखने को मिलने वाला है। ये तो रही दोस्तों अटेंडेंस के बारे में। दूसरे जो हमारा मेन पॉइंट है वो है आखिर एग्ज़ाम का लेवल कैसा रहा। एग्ज़ाम का लेवल न तो हम इजी कह सकते और न ही ज़्यादा हार्ड, तो एग्ज़ाम का लेवल यहाँ पर मॉडरेट देखने को मिलेगा। और जिसमें सबसे ज़्यादा जो अटैम्प्ट बताए जा रहे हैं और एक्यूरेसी के साथ वो हिंदी सब्जेक्ट है जिसमें स्टूडेंट्स ने 30 में से 28 क्वेश्चन तक करेक्ट किए हैं जिनसे मेरा बात हुई है। तो दोस्तों यहाँ पर इस लिहाज से लेकिन जीएस की बात करें तो जीएस का थोड़ा सा लेवल हाई देखने को मिला है और लगभग 12 से 13 क्वेश्चन के बीच जीएस में करें। और ऐसा ही कंप्यूटर का लेवल और जीएस का लेवल दोनों इक्वली देखने को मिला है। इस लिहाज से दोस्तों हम बात करें तो आखिर एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जा सकती है। अगर हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करें तो जो भी जनरल कैटेगरी का स्टूडेंट है और उसके मार्क्स 70+ बन रहे हैं 70 से 72 के बीच में, वो टाइपिंग के लिए शॉर्ट लिस्टेड हो जाएगा। और वहीं पर ओबीसी कैंडिडेट की हम बात करें तो जिसके भी मार्क्स 68+ बन रहे हैं वो टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिएगा, क्योंकि यूट्यूब पर बहुत सारे प्रतिष्ठित चैनलों द्वारा आंसर की को अपलोड कर दिया गया। आप उससे देखकर अपना स्कोर 1-2 नंबर आगे पीछे इवैल्यूएट कर सकते हैं। वहीं पर एससी की बात करें तो एससी की जो कट ऑफ है वो 64 ±2। और वहीं पर हम बात करें ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की तो ईडब्ल्यूएस ओबीसी और जनरल इन तीनों कैटेगरी में ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। आपने पीछे यूपी लेखपाल लो चाहे आपके पैट की कट ऑफ हो तो इनमें ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिला है। तो लगभग जो ओबीसी और जनरल इन दोनों का एवरेज है उसी के आसपास ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ रहने वाली है। और वहीं पर एसटी की बात करें तो जो एसटी का कैंडिडेट है वो 60+ जिसके भी है वो टाइपिंग स्टार्ट कर सकता है। तो दोस्तों ये रही आखिर एक्सपेक्टेड कट ऑफ टाइपिंग के लिए कितनी जा सकती है। और वहीं पर हम अगले पॉइंट में बात करें कि टाइपिंग के लिए कितने गुना स्टूडेंटों को बुलाया जाएगा। तो लगभग दोस्तों
662 टोटल पद है। अब तक के आंकड़े में देखा गया है कि टाइपिंग के लिए जो यूपी ट्रिपल एससी आयोग है वो कभी तो 6 गुना बुलाता है और कभी 8 गुना। अगर मान लो इन्होंने 6 गुना मिनिमम बुलाए तो 12×72 लगभग 8,000 के करीब स्टूडेंटों को यहाँ पर मौका मिलने वाला है। और वहीं पर 8 गुना बुलाए तो 12×8 = 10,000 प्लस स्टूडेंटों को यहाँ पर मौका दिया जाएगा। अगर 8 गुना स्टूडेंटों को बुला लेता है तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो 21,000 लगभग 21,000 स्टूडेंटों ने एग्ज़ाम दिया उसमें से 50% स्टूडेंटों को टाइपिंग के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। तो दोस्तों आपके जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताइए उसके आसपास भी 1-2 नंबर ऊपर या 1-2 नंबर नीचे बन रहे तो आप टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए। तो दोस्तों ये थी हमारी यूपी ट्रिपल एससी को लेकर हमने सभी चीज़ों की यहाँ पर चर्चा की, आखिर सोल्वरों की और कितनी अटेंडेंस रही, आखिर एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जा सकती है और टाइपिंग के लिए कितना गुना छात्रों को बुलाया जा सकता है। जैसे ही दोस्तों आगे कोई फर्दर न्यूज़ आती है यूपी ट्रिपल एससी आयोग की तरफ से जूनियर स्टूडेंट के रिगार्डिंग को लेकर तो हम इसी चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड करा रहे होंगे। जय हिंद साथी।